जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं। और रामायण घर में रहते हुए भी उसे ये ना पता हो कि हनुमान संजीवनी बूटी किसके लिए लाए थे, उसे सोनाक्षी सिन्हा कहते हैं। यार सबसे पहले मैं तुम लोगों को बता दूं कि यार मेरा वॉइस थोड़ा बहुत डाउन आ रहा होगा, थोड़ा क्रिंज होगा, थोड़ी एनर्जी नहीं होगी, तो ये सब तुम देख लेना, क्योंकि यार मेरी तबीयत खराब है, तो एडजस्ट कर लेना। शैडोमिक्स। तो आज हम बात करेंगे सोनाक्षी सिन्हा की, जिसने पिछले दिनों के बीसी में जाकर जो हक दिया और मीम्स वालों की झोली में मीम्स मटेरियल भर दिया, उसके बारे में। अबे यार सोनी वालों, यार मेरा वीडियो अंडर फेयर एंड यूज में था, नहीं मतलब यार हर बार कॉपीराइट मारना जरूरी है। इस बार तो मैंने कोई गाली भी नहीं दी थी, नहीं मतलब यार हर बार ऐसा क्यों करते हो। हैशटैग प्लीज डोंट गिव मी अ कॉपीराइट। हैशटैग मैं एमसी हूँ जो ये वीडियो बना रहा हूँ। हैशटैग मैं गरीब हूँ। अब जिन लोगों को नहीं पता कि क्या कांड हुआ है, तो मैं उसे बता दूं कि सोनाक्षी सिन्हा गई थी केबीसी में, और तुम तो जानते हो केबीसी में कितने मुश्किल सवाल पूछे जाते हैं, लाइक पबजी का फुल फॉर्म क्या है, इसमें से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है, एटसेट्रा। और सोनाक्षी सिन्हा को भी केबीसी में बड़ा मुश्किल सवाल पूछा गया, मतलब बहुत ही मुश्किल सवाल। रामायण के अनुसार हनुमान किसके लिए संजीवनी बूटी लेकर आए थे? और ये सवाल सुनने के बाद सब लोगों ने सोचा यार ये कितना आसान सा सवाल है, अगर उस बच्चे को भी पूछ लिया जाए जो अभी इस दुनिया में पैदा भी नहीं हुआ है, वो भी बड़े आराम से इसका जवाब दे देगा। और ये तो सोनाक्षी सिन्हा है, जिसके घर का नाम रामायण है, जिसके पापा के भाइयों का नाम राम, लखन, भरत, शत्रुघ्न है, जिसके भाइयों का नाम लव और कुश है, उसे इतना तो जवाब आता ही होगा। लेकिन नहीं, हमारी असली सोना उन लोगों में से नहीं है जो सही जवाब दे दे। उसने सोचा कि यार यही टाइम है आलिया को इंसाफ दिलाने का, और वो इंसाफ दिला के ही मानेंगी। और उसके बाद जो उसने जवाब दिया ना, संजीवनी बूटी किसके लिए लाए थे? राम, मुझे राम लग रहा है। इतना गलत कैसे हो सकता है भाई? और ये एपिसोड देखने के बाद इस दुनिया में सबसे ज्यादा खुशी एक ही इंसान को हुई होगी, आलिया भट्ट। ये इतनी खुशी, इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं पाया। अगर तुम्हें लग रहा है ना कि मैं इस टॉपिक पे वीडियो व्यूज के लिए बना रहा हूँ, तो हाँ भाई बिल्कुल सही सोचा, मैं इसी वजह से बना रहा हूँ, बाकी मुझे कोई शौक नहीं है। नहीं यार मतलब मैं पागल थोड़ी ना हूँ जो एक दिन पहले स्टोरी डालता हूँ कि वीडियो थोड़ी लेट हो गई और दूसरे दिन वीडियो हाजिर नहीं। मतलब यार मुझे भी व्यूज चाहिए, पैसे चाहिए, यूट्यूब मनी चाहिए, सब्सक्राइबर चाहिए कि नहीं है। हनुमान किसके लिए संजीवनी बूटी लेकर आए थे? ऑप्शन रखूं? ए सुग्रीव, बी लक्ष्मण, सी सीता या डी राम? मुझे भी यही लग रहा है, सीता। नहीं यार ये कौन है ये लोग जो सोनाक्षी को डम समझ रहा है। नहीं यार मतलब उसने सही जवाब तो दिया। नहीं यार अगर तुम्हें लग रहा है ना कि हनुमान संजीवनी बूटी लक्ष्मण के लिए लाए थे, तो तुम बहुत गलत फहमी में हो, तुम्हारी सोच आम है। लेकिन असली सोना रामायण के घर में रहती है। सोनाक्षी सिन्हा ने इसके पीछे बहुत जान लगाया, बहुत लॉजिकल सोचा, बहुत दिमाग लगाने के बाद उसने जवाब दिया। नहीं यार तुम्हें नहीं पता सोनाक्षी सिन्हा ने क्या सोचा था, सच को मैं एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले एक्सप्लेनेशन को समझने के लिए हमें फ्लैशबैक में जाना होगा। तो यार ये बात है उस टाइम के जब रावण सीता जी को अपहरण करके ले गए थे, और सीता जी को छुड़वाने के लिए राम और लक्ष्मण उससे युद्ध करते हैं। लेकिन लक्ष्मण इस युद्ध के बीच घायल हो जाता है, और घायल क्यों हुआ? ताकि वो सीता जी को छुड़वा सके। और हनुमान संजीवनी बूटी लक्ष्मण के लिए लाता है ताकि लक्ष्मण ठीक हो सके, फिर से लड़ सके और सीता माता को छुड़वा सके। अगर ओवरऑल देखा जाए तो संजीवनी बूटी लाने की सबसे बड़ी वजह हुई सीता माता। तो इस हिसाब से सही जवाब हुआ ना सीता। यार क्या बकवास कर रहा हूँ मैं। ठीक है चलो यार मान लिया मैं इलॉजिकल बात कर रहा हूँ, सोनाक्षी सिन्हा सच में डंप है, लेकिन यार क्या करूँ, उस पे पहले मेरा क्रश था यार, उसको डिफेंड तो करना था। खैर यार एंड में मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि सोनाक्षी सिन्हा को संजीवनी बूटी के बारे में पता हो या ना हो, लेकिन बीट पे बूटी का अच्छे से पता है। तो यार बस आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक मारो, एम करते हैं 50,000 लाइक्स के लिए। ज्यादा नहीं हो गया? हाँ ठीक है चलो यार, नहीं मेरा नहीं तुम्हारा 25,000। कुछ ज्यादा नहीं हो गया? हाँ चलो ठीक है यार 200 कर देना, बात खत्म। यार अगर बहुत ज्यादा वीडियो पसंद आएगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो घंटा आया है ना, उसे जो नहीं दबाएगा ना यार भाई नाजिम मैं बता रहा हूँ, उसे जो उस घंटे को नहीं दबाएगा ना उसकी IQ सोनाक्षी सिन्हा से कम हो जाएगी। तो यार उस घंटे को दबाओ। तो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए मोटा भाई बाय।